लेकिन भारत के लिए कश्मीर कोई कागज का टुकड़ा नहीं है। 2019 में भी अमेरिका ने नौटंकी की थी, तब भी हमने साफ साफ जवाब दिया था, लेकिन फिर वही गलती इस बार बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कश्मीर कोई अंतर्राष्ट्रीय मंच का मुद्दा नहीं है, बल्कि भारत का आंतरिक मामला है। तुम्हारी मध्यस्थता की पेशकश न सिर्फ खारिज करते हैं, बल्कि तुम्हें एक आखिरी बार यह बता रहे हैं कि भारत के आत्मसम्मान पर चोट करने की कोशिश मत करो। अमेरिका अपनी सीमा में रहो, वरना भारत जैसे मित्र को खोने का जोखिम उठाओगे तो बड़ा पछताओगे। हालांकि अमेरिका हमेशा ये डबल गेम खेलता है। अमेरिका को एक्चुअली पाकिस्तान से घंटा कोई लेना देना है। पाकिस्तान जिए मरे उसे कोई फर्क नहीं पड़ता।